बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल इंजॉय इन्फो। डेल का ये लैपटॉप है, कोर i5 6th जनरेशन ये लैपटॉप है। 4 GB की रैम है। प्रॉब्लम है कि लैपटॉप बहुत ज़्यादा स्लो है। उसके रीज़न कि एक तो आपको पता है कि जैसे विंडोज़ अपडेट होती है 21H2 लेटेस्ट वर्जन में जाती है, या हम इसके ऊपर विंडोज़ 11 इंस्टॉल करना चाहते हैं, तो ये लैपटॉप वैसे ही बहुत ज़्यादा स्लो वर्किंग कर रहा है। एक तो रैम तो कम है इस लैपटॉप के अंदर। फ़िलहाल अभी हमने इसके अंदर जो है रैम नहीं लगानी, हमने एक इसके अंदर जो है कैरी केस लगाएंगे। ठीक है, ये न्यू कैरी केस हमने ले ली है, ये इसकी पैकिंग है। और एक जो है एक SSD ड्राइव लगाएंगे 128 GB, और एक हम कैरी केस लगाएंगे। कैरी केस के अंदर इसी के अंदर जो भी हार्ड ड्राइव चल रही है 500 GB, वो इसके अंदर कैरी केस के अंदर इंस्टॉल करेंगे और सीड रोम की जगह पे लगा देंगे। और इसके अंदर जो है SSD लगा देंगे हार्ड की जगह, जहाँ पे विंडोज़ इंस्टॉल हो जाएगी। रैम अभी हम नहीं लगा रहे। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले चैनल पे जो भी न्यू है चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस कर दें, ताकि मेरे आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। बैक केस हमने ओपन कर लिया है, सिर्फ 2 स्क्रू होंगे, वो आपने खोल के ओपन कर लेना है। अभी इसकी हार्ड ड्राइव निकाल लेते हैं, क्योंकि इसकी जगह पे यहाँ पे हम लगाएंगे अपनी SSD ड्राइव। SSD आपको मार्केट में जो है न्यू 4500 से स्टार्ट हो जाती है, 4000 से भी स्टार्ट होती हैं। जो आपको कंपनी अच्छी लगे वो ले लें, ठीक है। लेकिन हाइक्विजन, किंग फास्ट और ADATA और वॉरियर ये सबसे बेस्ट अच्छी चल रही हैं SSD में। तो अब इसको जो ओपन कर लेते हैं यहाँ से भी। जिस तरह आप देखें फ्रंट पे इनका फेस है, जो हमारे पावर डाटा और पावर की और डाटा का जैक है। इसी तरह इसको हम निकाल लेते हैं। अब ये भी हम इसी तरह ही यहाँ पे फिट कर देंगे। चीज़ जब भी कोई ओपन कर रहे हैं तो ये आप ख्याल करें उसकी जो केसिंग होती है किस तरह फिट की है, किस तरह उसके वो जैक वगैरह हैं, ठीक है। जो उसकी तरतीब है उसी तरह से खोलें, उसी तरह फिट कर दें, ताकि बाद में आपको मुश्किल ना पेश आए। स्क्रू जब भी लगाएं कोशिश करें कि मैग्नेट आपके पास स्क्रू ड्राइवर होना चाहिए, क्योंकि अगर मैग्नेट नहीं होता तो पेज कोई भी स्क्रू यहाँ पे गिरेगा तो फिर आपको लैपटॉप पूरा ओपन करना पड़ेगा। क्योंकि लैपटॉप के अंदर अगर कोई स्क्रू रह जाए तो वो शॉर्टेज पैदा करेगा, क्योंकि ये जो आपके सामने नज़र आ रहा है बोर्ड में कहीं भी वो आपस में टच करेगा। टच करने से क्या शॉर्टेज पैदा होगी। ये अक्सर होता है कि ये निकालते हुए ना टूट जाता है। उसकी रीज़न कि ये एंड वाला जो जैक है ना, ये बहुत ज़्यादा नाजुक होता है। अब इसके अंदर हार्ड ड्राइव फिट कर देते हैं। हार्ड फिट कर लिए तो ये जैक लगा देते हैं, ठीक है जी। ये सामने वाला एक चीज़ रह गई है कि हमने कैरी केस लगाया है, तो कैरी केस के जो बैक साइड पे इसके जो जैक है वो हमने नहीं लगाया, ये वाला। इसको भी ओपन करेंगे तो फिट हो गया। दोबारा इसको फिट कर देते हैं। SSD हमारी फिट हो गई है। अब ये केस भी फिट कर देते हैं। लैपटॉप को मैंने USB बूटेबल लगा दी है, ऑन किया है, F12 प्रेस किया है, ठीक है। और USB से बूट करवा लेते हैं। नीचे वाली हार्ड ड्राइव हमारी 500 GB है, ऊपर वाली SSD है। तो SSD को हम कंप्लीट जो है से ही रहने देंगे इसकी। और ये जो है हमारी, इसको हम 2 पार्टीशन बना लेते हैं। पार्टीशन बनानी है तो जो इसकी टोटल स्पेस है उसको हमने 2 पे तकसीम कर लेना है, ठीक है। यहाँ पे आप अप्लाई कर देंगे, हमारी जो सेम पार्टीशंस बन जाएंगी। इसको डिलीट कर देते हैं, इनको भी फॉर्मेट कर देंगे। ये एरर इसलिए आ रहा है कि हमने कैरी केस की जगह पे हार्ड ड्राइव लगाई है, इसलिए ये एरर नीचे आ रहा है। हमने SSD पे ही ऊपर विंडोज़ करनी है। विंडोज़ हमारी कंप्लीट हो गई है। अब इसके ऊपर हम करेंगे इंस्टॉल स्क्रीन रिकॉर्डिंग सॉफ्टवेयर, और सारे इसके सॉफ्टवेयर वगैरह इंस्टॉल करेंगे, ताकि पता लगे कि SSD लगाने के बाद इसकी स्पीड कितनी बेहतर हुई है। लैपटॉप में SSD विंडोज़ कंप्लीट इंस्टॉल कर ली है। अब इसको हम ऑन करते हैं तो आप देखिए कि इसकी स्पीड जो है कितनी बेहतर हुई है। अभी इसके ऊपर कंप्लीट हम सॉफ्टवेयर वगैरह हर चीज़ इंस्टॉल करेंगे, और सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करके भी देखते हैं कि क्या स्पीड कितनी बेहतर होती है। वैसे SSD लगाने से लैपटॉप की स्पीड बहुत ज़बरदस्त हो जाती है। अभी भी आप देखेंगे सिस्टम जो है हमारा फ़ौरन डेस्कटॉप पे आ गया है। तो अब इसके ऊपर सॉफ्टवेयर वगैरह इंस्टॉल करते हैं, स्क्रीन रिकॉर्डिंग सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करेंगे और सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करते हैं, और साथ साथ भी आप देखिएगा कि स्पीड कितनी बेहतर हुई है इसकी। स्क्रीन रिकॉर्डर सॉफ्टवेयर हमने इंस्टॉल कर लिया है, और
और जैसे ही विंडोज़ कंप्लीट हुई है, सिस्टम्स के हमने नाम ड्राइव्स के हमने नाम रखे हैं। ये हमारी सी ड्राइव है, OS है, ठीक है, जो कि 1 to 8 हमने SSD इसके अंदर इंस्टॉल की है और बकाया ये SATA जिसका नाम रखती हैं। अब सॉफ्टवेयर जो है वो हम इंस्टॉल कर लेते हैं। यहाँ पे जो जो रिक्वायरमेंट है IDM करेंगे। एंटीवायरस को भी अपडेट पे लगा देते हैं, जो विंडोज़ का अपना होता है, विंडोज़ डिफाइंडर। क्रैक करेंगे IDM को। इसके बाद एडोब रीडर, क्रोम, एडोब रीडर को भी इंस्टॉल पे लगा देते हैं। ये इंस्टॉल होता है। साथ हम यहाँ पे MP4 प्लेयर, इसके बाद USB डिस्क्योरिटी, क्रैक कॉपी करेंगे USB का, और C के अंदर पेस्ट कर देंगे यहाँ पे। इसको यहाँ से प्ले एक बार रन करेंगे और ये IDM इंस्टॉल हो गया। इसको बंद कर देते हैं। इसके बाद जो सॉफ्टवेयर है नीचे देख लेते हैं कौन कौन से सॉफ्टवेयर आ गए हैं। VLC करेंगे, इसके बाद WinZip भी कर लेते हैं साथ ही। ये होते हैं। इसके साथ हम यहाँ पे फ़ोटो व्यूअर एक छोटा सी ऐप होती है, स्क्रीन देखने के लिए इमेज वगैरह JPG इमेज, ये कर लेते हैं। इसके बाद यहाँ पे ये हो रहे हैं ऑफिस लगा देते हैं, साथ 16 ऑफिस लगा देते हैं इंस्टॉलेशन पे। क्रोम हो गया हमारा, MP4 पैकेट पे इंस्टॉल हो रहा था। ऑफिस को भी लगा देते हैं। यहाँ पे इसको नो करेंगे, उन्हें रीस्टार्ट नहीं करना अभी सिस्टम, ठीक है जी। USB डिस्क्योरिटी अपडेट हो गया सॉफ्टवेयर, इसको भी लगा देते हैं इंस्टॉल पे। इसके बाद VLC को क्लोज क्योंकि इंस्टॉल हो गया। WinR, USB डिस्क्योरिटी कंप्लीट, ऑफिस इंस्टॉल हो रहा है हमारा। ये तकरीबन 4 मिनट लगे हैं, सभी चीज़ें जो है ना कंप्लीट हो गई हैं। ऑफिस आपको पता है कि 16 है, थोड़ा सा टाइम लेता है, लेकिन जितना टाइम लेना चाहिए, जैसे कि अगर नॉर्मल SATA लगे हो तो बहुत ज़्यादा टाइम होता है, लेकिन जिस तरह ये फास्ट हो रहा है तो ये भी जल्दी इंस्टॉल हो जाएगा। हो रहे हैं तो आप भी अगर आपके पास कोई लैपटॉप है जो कि स्लो वर्किंग करता है, जनरेशन चाहे 5th है या 6 है या Core 2 है, तो आपने उसको अगर अपडेट करना है तो एक SSD और RAM उसमें लगा के आप अपडेट कर सकते हैं। तो वीडियो यहीं पे ख़त्म है। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।